إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کا استقبال کرتا ہوں. میرا موضوع ہے نماز میں غفلتیں. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس، اسلام پانچ چیزوں پہ اس کی بنیاد ہے. شہادتاً اللہ الہ الا اللہ، گواہی دینا کہ نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے، وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُهُ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، وَإِقَامِ الصَّلَاةِ نماز قائم کرنا، وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ زکوٰۃ دینا، وَالْحَجِّ وَالصَّوْمَ رَمَضَان حج اور رمضان کے روزے. میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ پانچ چیزیں اسلام کے ارکان ہیں. آپ خود غور کریں کہ شہادتین کے بعد اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا ذکر کیا. نماز پانچ وقت ہر مسلم مومن کے لیے فرض ہے، یہ چیز تو عام طور پر لوگ جانتے ہیں. سوال یہ ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں جو نماز کے متعلق اتنی ساری غفلتیں دیکھتے ہیں، یہ کیوں اور اس کا علاج کیا ہے؟ اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، ایک بات یہیں پر کلیئر کر لیتے ہیں. اللہ رب العالمین ہمارا خیر خواہ ہے، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنانے کے ساتھ ساتھ اتنی ساری نعمتوں سے نوازا، اپنے نبیوں کو بھیجا، اپنی وحی کو بھیجا، واضح نشانیاں بھیجی، انسانوں کو عالم ارواح میں بنایا اور بنا کر کے یہ گواہی دلوائی کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. سب نے کہا ہاں اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے. اب یہ تمام باتوں سے پتہ ہی چلا اللہ رب العالمین چاہتا ہے ہمارا بھلا. اب اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتے ہوئے اس نے یہ چیز کو مقرر کیا ہے کہ ہمیں دن میں فرض نمازیں ادا کرنی ہیں منیمم. اب اس میں ہم یہ نہ سوچیں کہ جیسے او کتنا ٹینشن کی چیز ہے نماز پڑھنا ہوگا، جیسے بہت سارے لوگوں کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے، بولتے ابھی تو نماز کا وقت ہو گیا، یا اگر ان سے کہا جائے چلو نماز پڑھنے چلو تو انہیں ایسا لگتا ہے جیسے کہ کوئی بوجھ والی چیز ہے، جیسے کہ کوئی ٹینشن والی چیز ہے. تو ایسا نہیں ہے، ہمارے خیر کی چیز ہے. یہ اللہ جانتا ہے، ہم نہیں جانتے ہیں. اللہ ہمارا خالق ہے، ہمارا بنانے والا ہے، سب چیز کا علم رکھنے والا ہے. ہر چیز کو جانتے ہوئے اس نے دن میں پانچ بار نماز پڑھنا ہمارے لیے لازم رکھا. اور پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو حدیث صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ابو داؤد اور کئی ساری کتابوں میں ہیں، ہم انس رضی اللہ عنہ سے بیان کیے ہوئے الفاظ دیکھیں گے جو امام بزار نے جمع کیا ہے. صحیح الجامع میں حدیث صحیح سند سے ملتی ہے. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول ما یحاسب به العبد یوم القیامہ، سب سے پہلی چیز جس کا حساب ہوگا قیامت کے دن، الصلاح نماز. سب سے پہلی چیز جس کا حساب ہوگا قیامت کے دن کیا ہے؟ نماز. اچھا، کسی کے ذہن میں سوال آیا ہوگا کہ سب سے پہلی چیز نماز تو عقیدے کے تعلق سے، ایمان کے تعلق سے چیکنگ پہلے یا بعد میں؟ تو نہیں، ابو داؤد، ترمذی اور ابن ماجہ میں جو حدیث ہے اس کے الفاظ ہے من عمل ہی الصلاح، سب سے پہلی چیز جس کا حساب کیا جائے گا اعمال میں سے نماز ہے. اعمال کا جب معاملہ شروع ہوگا، سب سے پہلا عمل جس کی چیکنگ ہونے والی ہے وہ کیا ہے؟ صلاح. آگے سنیے، فَإِن صَلُحَتْ، اگر نماز اچھی نکلے گی، صَلُحَ لَهُ سَائِرُ عَمَلِهِ، سارے اعمال اچھے نکلیں گے. اللہ اکبر، اگر نماز اچھی نکلے گی سارے اعمال اچھے نکلیں گے. اچھے کیوں نکلیں گے؟ اچھے ہوں گے اس لیے اچھے نکلیں گے. وَإِن فَسَدَتْ، اور اگر نماز خراب نکلے گی، فَسَدَتْ سَائِرُ عَمَلِهِ، سارے اعمال برباد نکلیں گے. کیوں برباد نکلیں گے؟ کیونکہ برباد ہوں گے اس لیے برباد نکلیں گے. اس سے پتہ ہی چلا کہ نماز ایک ایسی فورس ہے، ایک ایسی طاقت ہے، ایک ایسی
चीज़ है जिसकी वजह से पूरी ज़िंदगी अच्छी हो जाती है, पूरा इंसान अच्छा हो जाता है। कुरान की आयत है सूरह अंकबूत की, सूरह नंबर 29 आयत नंबर 45, अल्लाह ताला ने फरमाया अकीम सलाह, नमाज कायम करो, इन सलाता तनहा अनिल फहशाई वल मुनकर, क्योंकि नमाज तुम्हें रोकेगी बेहयाई से और बुरे कामों से। नमाज क्या करती है? रोकती है, रोकती है एक इंसान को बेहयाई से, रोकती है बुरे कामों से, रोकती है। अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह ताहा में फरमाया नमाज कायम करो मेरी याद के लिए। जब नमाज पढ़ते हैं ना तो अल्लाह की याद दिल में आ जाती है, और जब याद दिल में आ जाती है तो ये अल्लाह की याद है जो एक इंसान को अच्छा बना देती है। अब बहुत सारे लोगों का ये सवाल होता है, वो कहते हैं नहीं नहीं फलां साहब है ना बहुत नमाज पढ़ते हैं, लेकिन अपने मामलात में देखो कैसे हैं, डीलिंग्स में देखो कैसे हैं, क्या करते हैं वो। अच्छा ये बताइए, अल्लाह ताला ने कहा उस बात पे ईमान है हमारा कि नहीं है? अल्लाह ताला ने क्या कहा कि नमाज बेहयाई से रोकती है, बुरे कामों से रोकती है, मानते हो नहीं मानते हो? मानते हैं हम। नमाज अच्छी निकलेगी सारे आमाल अच्छे निकलेंगे, मानते हैं कि नहीं मानते हैं? अब अगर किसी के आमाल सही नहीं है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात तो गलत नहीं है, अब जाहिर सी बात है उनकी नमाज में ही कुछ प्रॉब्लम रहा होगा, अल्लाह बेहतर जानता है। हम लोगों का फैसला करने नहीं उतरे हैं, हमें अपना जायजा लेना है, इन बातों को देखकर अपने लिए सुधार पैदा करना है। अल्लाह लोगों का इंसानों का फैसला करेगा कयामत के दिन। सवाल यहाँ यह है कि हमारी अगर नमाज ही अच्छी हो जाए ना एक अमल, सारे अमाल खुद ब खुद अच्छे होने लगेंगे, लेकिन नमाज में अगर प्रॉब्लम है, नमाज में अगर गफलतें हैं तो क्या होगा? तो फिर सारे अमाल खराब निकलेंगे। फ़कद खसीरा व खाबा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो नुकसान में हो जाएगा, वो खसारे में हो जाएगा जिसकी नमाज बुरी निकलेगी। तो हम ये देखते हैं मेरे भाइयों और बहनें कि ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, किसी और के लिए नहीं हमारे खुद के लिए। अल्लाह ताला बेहतर जानता है, उसने हमें सही रास्ता बताया है। कुरान की आयत है सूरह मुल्क की, सूरह 67 आयत नंबर 14, अला यालमु मन खलक, क्या तुम्हें बनाने वाला नहीं जानेगा? जिसने बनाया वो नहीं जानेगा? हाँ वो जानता है। अब एक इंसान कहे नहीं मुझे काम छोड़ के जाना पड़ेगा, तो नहीं बेहतर है इसलिए जाना पड़ेगा, हमारे लिए ही अच्छा है। अब कई चीज़ें होती है जो हमारी अकल जो होती है ना उसको बहुत टाइम बाद कभी कभार समझ में आती है, कभी नहीं भी समझ में आती है। हमारी अकल फाइनल जज नहीं है। आप खुद देखिए, खिंजीर का गोश्त, पोर्क जिसे कहते हैं, हम नहीं खाते हैं। क्यों नहीं खाते हैं? हराम है, कुरान में वाज़ह तौर पर हराम बताया गया है। आज जाके साइंस को पता चला कि खिंजीर का गोश्त खाने से 70 अलग अलग बीमारियां होती है, 70। सहाबा को पता था ये? नहीं पता था। लेकिन खाते थे वो लोग खिंजीर का गोश्त? नहीं खाते थे। क्यों? क्या उन्हें पता था कि साइंटिफिकली ये सब प्रॉब्लम निकलने वाले हैं? नहीं, नहीं मालूम था। लेकिन इतना मालूम था कि अल्लाह ताला अल अलीम है, सब कुछ जानने वाला है, अल हकीम है, सबसे ज़्यादा हिकमत वाला है। जब उसने कहा है कि नहीं खाओ तो हमारा भला है, इसलिए कहा नहीं खाओ। अब मुसलमान वो 70 बीमारियों से तो बच गए ना, जो आज जाके साइंस को पता चला। हम ये देखते हैं कि वही रब ने इंसान से कहा, अल्लाह ताला ने ईमान लाने वाले बंदे से कहा कि वो अपने सर को नमाज में झुका ले, सजदे में नमाज में गिर जाए। तो हम देखते हैं कि वही रब ने कहा कि नमाज कायम करें। अब वो बेहतर जानता है, हम नहीं जानते। उसे पता है क्या अच्छा है हमारे लिए, हमें कभी कभार समझ में आ जाता है, अक्सर नहीं भी समझ में आता है, अल्लाह तो जानता है। तो मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, इसी भरोसे के साथ हम आगे बढ़ते हैं कि जब रब्बुल आलमीन ने हमें नमाज कायम करने कहा है, ये हमारे खुद के दुनिया और आखिरत दोनों के भले के लिए है। अल्लाह जानता है, हम नहीं जानते। आगे हम ये देखते हैं कि अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन्ना खैर अमालिकुम अस्सलाह, मुस्नद अहमद की सही हदीस है कि तुम्हारे अमाल में सबसे अच्छा जो अमल है नमाज है, और सही मुस्लिम की हदीस है अस्सलातु नूर, नमाज रोशनी है। और कुरान में अल्लाह ने कहा सूरह बकरा में सूरह 2 आयत नंबर 153, वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाह, मदद हासिल करो सब्र से और सलाह से, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। मतलब कि मदद का सिस्टम भी इनबिल्ट है नमाज के अंदर, सिर्फ नमाज पढ़ेंगे तो अल्लाह की मदद पाने का एक सिस्टम है वो। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा कि नमाज के जरिए मदद हासिल करो। अब हम ये देखते हैं कि हमारा माशरा इतनी सारी गफलतों में है, इसके मुतालिक कुरान और हदीस में हमें क्या बातें मिलती हैं? आइए हम स्टेज आफ्टर स्टेज नमाज की गफलतें आज देखें। सबसे पहली गफलत हम देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे मुस्लिम्स हैं जो नमाज पढ़ते ही नहीं हैं,
बिल्कुल सरासर नहीं पढ़ते हैं। उनका कंसेप्ट यह है कि जुमा जुमा नमाज पढ़ना चाहिए। लोग आमतौर पर कहते भी हैं, बोले पांच वक्त नमाज पढ़े तो कितना नेक आदमी है, कितना अच्छा आदमी है। जुमा जुमा तो पढ़ना ही होता है, पांच वक्त पढ़ना बहुत नेक लोगों की निशानी है, बाकी नॉर्मल मुस्लिम को जुमा जुमा पढ़ना चाहिए। ये उनकी सोच है। और इससे भी आगे बढ़ के उनकी सोच ये है कि एक जुम्मा गया तो भी चलेगा, दो गया तो भी चलेगा, तीन नहीं जाना चाहिए। लेकिन क्या ये सही है या ये गलत है? कई मुसलमान हैं जो ईद ईद के नमाजी, कि ईद के दिन देखो तो बहुत सारे मुस्लिम से नमाज पढ़ रहे हैं और बाकी दिनों में देखो तो गायब है, मस्जिदें खाली है, एक सफ, डेढ़ सफ, दो सफ पढ़ रही है, बाकी जुम्मा के दिन देखो तो बहुत सारे मुसलमान, ईद के दिन देखो तो और सारे मुसलमान। आखिर में सही बात क्या है? सही मुस्लिम की हदीस है किताबुल ईमान, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन बैन रजुली व बैन शिर्की वल कुफरी तर्कुस्सलाह, एक शख्स में और शिर्क और कुफर के दरमियान में एक चीज है, वो है नमाज छोड़ देना। एक शख्स में और शिर्क और कुफर के दरमियान में एक चीज है, वो है नमाज छोड़ देना। नमाज छोड़ देना कि यानी अगर कोई शख्स नमाज छोड़ दे तो उसके और शिर्क और कुफर के दरमियान में जो चीज थी वो हट गई। अब वो एनी टाइम शिर्क और कुफर में जा पड़ सकता है। अब उसके और शिर्क और कुफर के दरमियान का जो बैरियर था ना, वो हट गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई और चीज नहीं बताई। अब उस शख्स और शिर्क और कुफर के दरमियान में जो दीवार थी, जो बैरियर था, वो हट गया। मतलब कि एनी टाइम वो इंसान शिर्क और कुफर में पढ़ सकता है, शिर्क अकबर कुफर अकबर में एनी टाइम पढ़ सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई छोटी चीज़ की मिसाल नहीं दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्टली शिर्क और कुफर वाले अल्फाज इस्तेमाल किए, जो सबसे ख़तरनाक अल्फाज है एक मुस्लिम के लिए। एक मुस्लिम के लिए सबसे कीमती चीज़ उसका ईमान होता है, और अगर वो कुफ्र में पड़ गया, वो शिर्क में पड़ गया, मतलब ईमान से खारिज हो गया, निकल गया बाहर, इससे ज़्यादा ख़तरनाक अल्फाज क्या हो सकते हैं? तो हम ये देखते हैं, जो लोग ये सोचते हैं कि जैसे नमाज पढ़नी ही नहीं है तो तर्कुस्सलाह, एक नमाज भी छोड़ देना, ये एक इंसान के लिए शिर्क और कुफ्र तक पहुँचा देने वाली चीज़ बन सकती है। और यही चीज़ के ताल्लुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वार्निंग दी, और यही बात हम अपने तमाम भाइयों तक पहुँचाते हैं। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से ये एक गुजारिश करता हूँ, जो प्रॉब्लम है वो एपिडेमिक लेवल्स का प्रॉब्लम है। अब इसके अंदर अगर हम तमाम लोग सोल्यूशन का हिस्सा नहीं बनेंगे तो बहुत मुश्किल है कि इलाज किया जाए इस माशरे का। क्यों ना आप इस बात को याद कर लें कि एक शख्स और शिर्क और कुफर के दरमियान में एक चीज़ है, तर्कुस्सलाह, नमाज छोड़ देना, इंशाल्लाह याद रहेगा। आइए हम आगे बढ़ते हैं दूसरी गफलत की तरफ। दूसरी गफलत क्या है कि बहुत सारे लोग होते हैं जो नमाज तो पढ़ते हैं, ये पहले टाइप वाले नहीं होते, पहली किस्म जैसे नहीं होते हैं। नमाज पढ़ते हैं लेकिन कोई नमाज पढ़ते हैं, कोई नमाज छोड़ देते हैं। कभी बॉस ने कहा नहीं नहीं जाने दूंगा, तो मुस्लिम एम्प्लॉई बहुत रेडी है कॉम्प्रोमाइज करने, बोले हाँ सर, और कहता है मजबूरी है मेरी। क्या मजबूरी है? थोड़ी देर में जायजा लेंगे। उसी तरह कुछ लोग हैं जो पांच नमाजें एक साथ में ईशा के टाइम पर पढ़ते हैं, या तीन नमाजें, चार नमाजें एक साथ में पढ़ते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबा मौकूता, नमाज अपने मुकर्ररा वक्तों पर फ़र्ज की गई है, अपने गिवन टाइम पर फ़र्ज की गई है। चलिए सारी इतनी सारी नमाजें छोड़ने की बात दूर की, मैं आपको सिर्फ दो हदीसें इस मौजू पर बताना चाहता हूँ। पहली हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम की, अल्लज़ी तफूतुहु सलातुल असरी कान्नमा वुतिरा अहलहू व मालहू। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वो शख्स तफूतुहु सलातुल असरी, जो अपनी असर की नमाज छोड़ दे। पांच नमाजों की बात हम बाद में देखेंगे, हम सिर्फ एक नमाज की मिसाल देख रहे हैं। असर की नमाज उसने छोड़ दी, ओनली वन नमाज, वन नमाज, टाइम आया आया आया, नमाज नहीं पढ़ी, गया वक्त। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लज़ी तफूतुहु सलातुल असरी, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कान्नमा वुतिरा अहलहू व मालहू, उसकी मिसाल ऐसी है जैसे कोई शख्स अपने खानदान और अपने माल को लुटा बैठा है। खानदान चला गया, माल चला गया, होता है ना ऐसा। मिसाल के तौर पर जलजला आ गया। अब जलजले में एक इंसान जो अच्छा खासा मालदार आदमी था, पूरी फैमिली घर बार वाला आदमी था, और उसकी पूरा के पूरा माल उसका ख़त्म हो गया, रस्ते पर आ गया, और पूरी की पूरी फैमिली के सब लोग मर गए, अकेला वो दुनिया में बच गया।
अब ऐसा आदमी उसकी ज़िंदगी कैसी है जिसका पूरा माल चले गया, वो तीरा आह लहू व माल लहू, उसका माल पूरा बर्बाद हो गया, उसका ख़ानदान बर्बाद हो गया, कोई नहीं बचा, सिर्फ अकेला बचा, पैसे भी नहीं है, ख़ानदान भी नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लज़ी तफूतुहु सलातुल असर, जिसकी नमाज असर चले जाती उसकी मिसाल ऐसे आदमी की ही है। ये आदमी की मिसाल जो है ना, ऐसा ही है वो आदमी जिसकी असर की नमाज चले जाए। असर की नमाज चले जाना, जिस नमाज के बारे में अल्लाह ताला ने खास तौर पे कुरान में कहा सूरह बकरा सूरह 2 आयत नंबर 238 के हाफिज़ू अलस्सलावाती वस्सलातिल वुस्ता, के नमाजों का ख्याल रखो, हिफाजत करो, ख़ास तौर से दरमियान की नमाज, क्योंकि जो दरमियान की नमाज है जो सलातुल असर है, इसके अंदर ऐसा मामला होता है कि आदमी के लिए ऑक्यूपेशन, बिजनेस, वर्क में एक थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टाइम होता है, आजमाइश का वक्त होता है, लेकिन अल्लाह ताला बेहतर जानता है वो वक्त पे वो नमाज़ चाहिए हमें, इसीलिए अल्लाह ने कहा पढ़ने। अब चले जाए जानबूझकर तो क्या है, उस शख्स की मिसाल जैसे कि उसका ख़ानदान लुट गया और उसका माल लुट गया। दूसरी हदीस जो सही बुखारी किताबुत तहज्जुद में है, इस हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ख्वाब बताया गया और वो ख्वाब के अंदर उन्हें दिखाया गया कि एक शख्स है जिसका सर कुचला जा रहा है, कुचला जा रहा है पत्थर से, और जब पत्थर हटाया जाता है उसका सर फिर से ठीक हो गया, फिर से उसका सर कुचला जा रहा है पत्थर से, फिर से उसका पत्थर हटाया जाता है तो सर ठीक हो गया, बार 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 उसके साथ ऐसा किया जा रहा है। ये हालत बरज़ख में, यानी कि मौत के बाद और क़यामत के दिन से पहले। ये हदीस जो है इसके मुतालिक उलमा ने बताया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मिराज तो जो जिस्मी मिराज हुआ, और ये दूसरा मिराज था जो ख्वाब के ज़रिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सब बातें बरज़ख की बताई गई, ये दूसरा मिराज बताया जाता है, लेकिन ये फिज़िकल नहीं था, ये ख्वाब के अंदर था। तो इसका मामला क्या है, उसका सर कुचला जा रहा था और बार बार ठीक हो रहा था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पूछा इसके मुतालिक तो उन्हें बताया गया ये वो शख्स है जो कुरान जानते हुए उस पर अमल नहीं करता था और नींद की वजह से फ़र्ज़ नमाजों को छोड़ा करता था, नींद की वजह से फ़र्ज़ नमाजों को छोड़ा करता था। अब उसका सर जो बहुत इत्मीनान से दुनिया में सो रहा था, तो सर को बहुत आराम मिल रहा है ना, कि सर तो आराम से सोया हुआ है, अब वो सर कुचला जा रहा है, और बिल्कुल सही हदीस है, कोई गुलू की बात नहीं, हकीकत है, ये होने वाला है, अल्लाहु अकबर, होने वाला है। और वो ज़माने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुश्किल नमाज हुआ करती थी नींद की वजह से, वो ईशा की नमाज, कि लोगों को नींद आ जाती थी और सो जाते थे, तो उनके लिए नींद की वजह से छूटने वाली नमाज ईशा की नमाज होती थी। लेकिन आज के ज़माने में जो नमाज सबसे मुश्किल हो गई है नींद की वजह से, वो है फजर की नमाज, क्योंकि रात में लेट सोने की आदत होती है, ख़ास तौर से वो लोग जो टीवी की गंदगियों में मुलविस रहते हैं। होता यह है कि इंसान के जिस्म का भी सिस्टम होता है ना, अब रात में भी लेट सोएंगे तो सुबह में कैसे आँख खुलेगी। अगर कोई शख्स जानता है कि किसी भी वजह से, हराम वजह से जागना तो जाहिर सी बात है मना है, लेकिन कोई हलाल वजह से जाग रहा है, बोले मैं काम के लिए जाग रहा था, मैं फलां चीज़ के लिए जाग रहा था और जाग रहा था इसलिए मेरी नमाज छूट गई। क्यों छूट गई? क्योंकि आपको पता है कि अगर आप 12 बजे 1 बजे सोते हो तो फजर जाती है, अगर आपको पता चल गया। हाँ, नहीं जाती है तो अलग बात है, लेकिन अगर जाती है तो उलमा यहाँ तक बताते हैं, कहते हैं कि फिर रात में वो जागना जायज़ नहीं है आपके लिए। इसमें बात यह है कि हमारे लिए अल्लाह ताला ने एक सिस्टम रखा है, और सुबह का वक्त खैर और बरकत का वक्त है, हमें तब जागना बेहतर है, उठना है और नमाज़ पढ़ना है। अस्सलातु खैरु मिनन्नौम, नमाज नींद से बेहतर है, अल्लाह जानता है, हम नहीं जानते। हकीकत यह है कि रात में अगर लेट सोने की वजह से नमाज जा रही है तो फिर लेट सोना जायज़ नहीं हमारे लिए। जैसे मिसाल के तौर पर एक कायदा है, मा ला युतिम्मुल वाजिब इल्ला बिही फहुवा वाजिब, वाजिब को पूरा करने के लिए जो चीज़ करना ज़रूरी है वो करना भी वाजिब हो जाता है। जैसे कोई कहे कि हज तो मुझ पर फ़र्ज़ हो गई है लेकिन मेरे पास पासपोर्ट नहीं है। अब पासपोर्ट नहीं है तो बनाओ। अब हज फ़र्ज़ हो गई है, हज करने के लिए पासपोर्ट नेसेसरी हो गया है, तो पासपोर्ट बनाना भी फ़र्ज़ हो जाता है। तो हम ये देखते हैं कि अगर रात में लेट सोने की वजह से फजर जा रही है, एक बार तजुर्बा हुआ, दो बार तजुर्बा हुआ, सही बुखारी की हदीस है, ला युल दगुल मोमिन फी जुहरी वाहिदी मरतैन, मोमिन एक बिल में दो बार नहीं डसाया था। एक बार डसेगा कि रात को लेट सोए तो फजर गई। आपको पता होगा ना, याद है ना कि हदीस में क्या अल्फाज आए, कि जैसे कि उसका सर कुचला जा रहा है, और जैसे नहीं हकीकत में कुचला जा रहा है, कुचला जाएगा। तो हम ये देख रहे हैं कि वो सर जो आराम से सो रहा है कल बरज़ख में कुचला जा रहा है वो। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनें, आपको मैं उभारता हूँ
کہ اپنی زندگی میں ایک سسٹم لائیں, چاہے وہ فجر کی نماز ہو, چاہے وہ ظہر, عصر, مغرب, عشاء, کچھ بھی وجہ سے ایک نماز نہیں جانی چاہیے, کیونکہ ہم اپنے آپ کو دنیا اور آخرت دونوں کے خطروں میں ڈالتے ہیں اگر ہم نماز مس کرتے ہیں. تو یہ ہے دوسری قسم کی غفلت. ہاں, وہ لوگوں کی بات بھی کرنا ضروری ہے جنہیں ان کا باس تھوڑا سا پریشر دے کہ نہیں جانے دوں گا, تو وہ سب ریڈی. ہاں سر, ہاں سر, یہ کیا بات ہے, ایسا لگتا ہے جیسے وہ خود ہی پڑھنا نہیں چاہ رہے تھے اور باس تو جیسے ایک بہانہ ہے. میرے برادرز اینڈ سسٹرز, آپ بتائیں کہ سیلری باس دے رہا ہے لیکن سب سے بڑی سیلری کہاں سے مل رہی ہے, سب سے زیادہ سیلری کہاں سے مل رہی ہے, کس نے ہمیں یہ ہاتھ پاؤں دیے, باس نے دیے, کس نے ہمیں یہ ذہن و دماغ دیا, یہ دل دیا, یہ لنگز دیے, یہ تمام چیزیں دی, کس نے دیے, اللہ تعالیٰ نے دیے نا. کون ہمیں سانس لینے کی طاقت دے رہا ہے, کون ہمیں کھانا دے رہا ہے, کون ہمیں تمام نعمتیں دے رہا ہے. جس کے پاس سے اتنی سیلری لے رہے ہو اس کا تو کام نہیں کرنا چاہ رہے ہم, اور جو باس ہمیں تھوڑی سی سیلری دے اور اللہ کے حکموں کو توڑنے کہے تو پھر ہمارے لیے جائز نہیں کہ ہم اسلام کی کوئی چیز کو چھوڑ دیں. صحیح بات تو یہ ہے کہ اگر کوئی مسلم نیگوشیٹ کرے, بات کرے کہ نہیں سر, آپ جتنی سیلری دیتے ہو اس سے زیادہ سیلری مجھے ملتی ہے میرے مالک کی طرف سے, میں اس کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتا, ہمارے لیے لازم ہے, کمپلسری ہے, اور اگر آپ چاہتے ہو تو میں تھوڑا ٹائم ایکسٹرا کام کرنے تیار ہوں, 15 منٹ جائے گی, میں آدھا گھنٹہ ایکسٹرا کام کر لوں گا لیکن نماز نہیں چھوڑ سکتا. تو یہاں بہت کلیئر بات ہے, اگر کوئی شخص بات کرے اپ فرنٹ اور اپنے اس بات کو کہے تو انشاءاللہ یہ خود ایک دعوت کا موقع بن جائے گا. وہ باس تک اسلام کی دعوت پہنچانے کا ذریعہ بن گیا کہ اس نے کہا کہ نماز پڑھنے مت جانا, اگر وہ نہیں کہتا تو شاید اس کو اسلام کی دعوت نہیں ملتی. تو وہ امپلائی کے لیے جیسے ایک موقع, ایک ٹاپک اوپن اپ ہو رہا ہے, اسے بتانے کا موقع مل رہا ہے کہ سر نماز کمپلسری ہے ہمارے لیے, میں آپ کے پاس ایمانداری سے کام کرنے تیار ہوں, سنسیئرٹی سے کام کرنے تیار ہوں, محنت اور لگن سے کام کرنے تیار ہوں, لیکن نماز نہیں چھوڑنے تیار ہوں. تو اگر ہم سب اپنی وہ چیز دیں, اور آج دنیا کا حال کیا ہے, آج دنیا میں چور اچکوں کی کوئی کمی نہیں ہے, کام میں چیٹنگ کرنے والے لوگوں کی کوئی کمی نہیں ہے, اس میں اگر ایک مسلم سنسیئرٹی سے کام کرتا ہے تو ایسے لوگوں کی قدر ہے دنیا میں. اب وہ صرف اتنا کہہ رہا ہے کہ مجھے میرے رب کے سامنے میرے سر کو جھکانا ہے نماز میں, میں اس کے بغیر نہیں اطمینان سے رہ سکتا, کیسے اطمینان ملے گا اگر میں رب کی نافرمانی کروں گا. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, یہ ہے سیکنڈ غفلت. پہلی غفلت کہ کوئی نماز پڑھتے ہی نہیں ہے, زیادہ سے زیادہ جمعہ یا عید. تو ہم نے اس کے متعلق حدیث کیا دیکھی کہ اس شخص اور کفر اور شرک کے درمیان میں ایک چیز ہے نماز. دوسری غفلت ہم نے دیکھی کہ کوئی نماز پڑھ رہے ہیں, کوئی نماز چھوڑ رہے ہیں. اب اس کے متعلق ہم نے دو حدیثیں دیکھی. پہلی حدیث کیا دیکھی, جو عصر کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ دے ایسا ہے جیسے کہ اس کا خاندان اور اس کا مال لٹ گیا. اور دوسری حدیث ہم نے دیکھی جو سر کچلا جا رہا ہے پتھر سے کیونکہ نیند کی وجہ سے اس نے فرض نماز چھوڑ دی. دو حدیث ہم نے دیکھی, دونوں بخاری کی حدیث تھی.